डिस्ट्रिक्ट कठुआ के तहसील बिलावर में और तहसील गांव लोहाई मल्हार में आज एक वार्ड नंबर 4 और यहाँ पे ये लोग जो स्क्रीन पे दिखाई दे रहे हैं और थल लोहाई में एक मकान जिसका नाम है गांव का डब्बी और यहाँ पे मेंबर साहिबान भी हैं और कुछ लोग यहाँ पे साथ में हैं और इनसे बात करते हैं कि ये मकान कैसे गिरा। सबसे पहले हम बात करते हैं जो यहाँ के मेंबर साहिबान हैं। हाँ जी, आपका नाम क्या है जी? मेरा नाम गुलजार अहमद है। गुलजार अहमद। और आप मुझे ये बताइए कि कैसे कैसे ये मकान कैसे गिर गया? आज दिन को 1-2 बजे बारिश, बहुत ज्यादा बारिश हुई जी। तो बारिश की वजह से ही ये गिर गया जी। हाँ। तो कितने आप गुलजार साहब ये मुझे बताइए कि आप तो यहाँ के गांव के मेंबर साहिबान भी हैं, आप मुझे ये बताइए कि मतलब यहाँ गांव में आपके मतलब एरिया में कितने मकान जो हैं वो जो 60-70 साल से मतलब पड़े हुए हैं, लोगों ने बनाए हैं और जिनको खतरा है, कितने मकानों में आपके वार्ड में कितने, आपके आइडिया से कितने लोगों को खतरा है कि जो मकान गिरने वाले हैं इसके बरसात के मौसम में? यहाँ तक 7-8 मकान है जो काफी पुराने मकान है जी। हाँ। तो ये जो मकान गिर गया गुलजार साहब, तो इसमें कितने भाई रहते हैं ये और किसका मकान था ये? इसमें 6 भाई रहते हैं। एक का नाम मोहम्मद सलीम है, मोहम्मद हनीफ है, मोहम्मद रफीक है, मोहम्मद सदीक है, मोहम्मद लतीफ भी है। ये 6 भाई रहते हैं इसमें। जी। मोहम्मद हनीफ भी है इसमें। अच्छा। हाँ। तो ये जो इनका जो मतलब जो भी मटेरियल था यहाँ पे ये मकान के नीचे आया है या मतलब कुछ निकाला था बाहर, कुछ तो इसके नीचे आ गया। जी। हाँ। तो याती क्या तक वो बड़े छल्लस आते में कल हाउन बनाना से ना से बन पाकन से। तो मैं कहना चाहता हूँ उसके बाद आप गवर्नमेंट से क्या मतलब क्या मैसेज देना चाहते हैं आप? हम मैसेज देना चाहते हैं कुछ इनको इमदाद मिले गवर्नमेंट की तरफ से। जी। हाँ। जो मकान मालिक जो हैं उसका नाम मोहम्मद सदीक है, बाप का क्या नाम था? अब्दुल गनी। अब्दुल गनी। ये देखिए यहाँ पे जो ये मकान गिर गया ये इनका पूरा परिवार है। ये देखिए कुछ मटेरियल इन्होंने कपड़े वगैरह निकाले हैं और बाकी जो मटेरियल है बर्तन वगैरह वो सब मकान के नीचे हैं। और मैं ये कहना चाहता हूँ सब साहिबान से और जो स्क्रीन पे देख रहे हैं इन लोगों को, और मैं यही कहना चाहता हूँ कि इनकी जल्द से जल्द डीसी साहब कठुआ, तहसीलदार हमारे लोहाई मल्हार के जो हैं और वो इनकी हेल्प करे। और ये जो मेंबर साहिबान है इससे बात हुई और यहाँ पे एक और है, इसका नाम पूछना चाहता हूँ। हाँ जी, आपका क्या नाम है? मेरा नाम गुल मोहम्मद है। गुल मोहम्मद। आपने भी ये मकान देखा गिरते हुए? हाँ देखा, 2-2:30 बजे हम भी यहाँ पर पहुँचे तो ये गिर गया। अच्छा, तो आप क्या मदद मतलब आप क्या कहना चाहते हैं कि गवर्नमेंट को क्या यहाँ पे इस एरिया में क्या होना चाहिए? हाँ, गरीब लोग हैं जिनका मकान गिर गया, इनको गवर्नमेंट की तरफ से कुछ ना कुछ मिलना चाहिए बेचारों को। चलो चलो शुक्रिया। तो ये देखिए यहाँ पे सब जो हैं और यहाँ पे बैठे हैं बेचारे बाहर, इनके पास तो कुछ नहीं है। मैं ये कहना चाहता हूँ डीसी साहब कठुआ, तहसीलदार साहब लोहाई मल्हार के और बाकी हमारे जम्मू कश्मीर के जो गवर्नर साहब हैं और इस वीडियो को देखकर और वो भी कुछ ना कुछ हेल्प करें गांव लोहाई अपर थल अपर थल के लिए।